हमारे प्यारे छात्रों, पिछले दिन हम लोगों ने रीतिकाल के सुप्रसिद्ध कवि मतीराम की एक रचना को पढ़ा और समझा था। उस क्रम में हम लोगों ने देखा था कि मतीराम अपने प्रिय विषय श्रृंगार और खासकर उसमें भी संयोग श्रृंगार का कितना सरल, सहज, स्वाभाविक, मधुर और आकर्षक वर्णन करते हैं। आइए आज हम लोग उनकी एक दूसरी रचना पर विचार करें। रचना है सांझ ही श्रृंगार साजी, सांझ ही श्रृंगार साजी घोर प्राण पास जाती, बनिता बनक बनी बेली सी आनंद की, बनिता बनक बनी बेली सी आनंद की। कवि मतीराम कल किंकनी की धुनी बाजे, कवि मतीराम कल किंकनी की धुनी बाजे, मंद मंद चाल ज्यों विराजत गयंद की, मंद मंद चाल ज्यों विराजत गयंद की। केसरी रंगे दुकुल, केसरी रंगे दुकुल, मुँह से झरत फूल, केसरी रंगे दुकुल, हाँसी में झरत फूल। केसनी में छाई छवि फूलन के वृंद की, पाछे पाछे आवत अंधियारी सी भंवर भीड़, आगे फैल रही उजियारी मुख चंद की, आगे फैल रही उजियारी मुख चंद की। इसमें संयोग श्रृंगार का बड़ा ही सुंदर और चित्ताकर्षक वर्णन है। कवि ने नायिका के बाह्य सौंदर्यांकन के साथ ही साथ उसके हृदयगत उल्लसित भावों का बड़ा मधुरम चित्र उकेरा है। कवि कहते हैं कि नायिका सुंदरी अपने प्रिय से मिलन को आतुर है, आकुल व्याकुल है, विह्वल बेचैन है। तो प्रिय मिलन को आतुर नायिका, बेचैन नायिका आज संध्या समय ही सभी श्रृंगारों से, श्रृंगार के सभी प्रसाधनों से सुसज्जित होकर प्रिय कक्ष की ओर बढ़ रही है, आगे जा रही है। सांझे ही श्रृंगार साजी घोर प्राण पास जाती, संध्या समय ही नायिका श्रृंगार से सुसज्जित होकर प्रिय के पास जा रही है, जाने की स्थिति में है। वनिता बनक बनी बेली सी आनंद की, ऐसा लग रहा है मानो वनिता स्त्री, सुंदरी नायिका आनंद की बेल, आनंद की लता के समान प्रतीत हो रही है, क्योंकि बाहर से वह श्रृंगार के सभी साधनों से सुसज्जित है और उसके मन में, उसके हृदय में प्रिय मिलन की बेसब्री है, प्रिय मिलन की उत्कंठा है। इसलिए वह अभी आनंद से हर्षित, पुलकित, बिल्कुल आनंद की लता के समान दिखाई पड़ रही है, महसूस हो रही है। कवि मतीराम कल किंकनी की धुनी बाजे, आगे कविवर मतीराम कहते हैं कि उसके हाथों के कंगन की मधुर ध्वनि, किन किन की ध्वनि, मधुर में ध्वनि बजती है। यह स्वाभाविक प्रसंग है गार्हस्थ जीवन के संयोग श्रृंगार का। कहते हैं कि कवि मतीराम कल किंकनी की धुनी बाजे, मंद मंद चाल जो विराजत गयंद की। उसके हाथों के कंगन किन किन कर मधुर स्वर निःसृत कर रहे हैं, मधुर ध्वनि उनसे निकल रही है कंगन से, और वह जो चाल चल रही है वह तो गजराज को भी मात देने वाली है। नायिकाओं की चाल की तुलना हाथी के चाल से की जाती रही है। यह कवि परंपरा रही है
कि नायिका की चाल को हाथी की चाल के समान बतलाया जाता रहा है, इसीलिए नायिका को गजगामिनी कहा भी जाता है। तो वह जब प्रिय मिलन को उस तरफ बढ़ रही है तो उसकी चाल हाथी की चाल के समान दिखाई पड़ रही है। उसकी चाल हाथी की चाल की तरह मस्तानी चाल है। केसरी रंगे दुकुल हांसी में झरत फूल। आगे कवि कह रहे हैं कि केसरी रंगे दुकुल, उसने अपने दुपट्टों को केसरिया रंग से रंग लिया है, रंग रखा है, और वो जो हंस रही है, हंसती है, मंद मंद मुस्काती है, तो ऐसा लगता है कि उसके मुंह से फूल झर रहे हैं। केसरी रंगे दुकुल हांसी में झरत फूल, केसनी में छाई छवि फूलन के वृंद की। और उसके केसों बालों की छवि तो ऐसी है परम शोभायमान कि फूलों के वृंद, अनगिनत फूल उसमें गुथे हुए हैं, जिसकी सुंदरता बड़ी ही मनभावन है। पाछे पाछे आवत अंधियारी सी भंवर भी, आगे फैल रही उजियारी मुख चंद की। अंतिम चरण में कवि बता रहे हैं कि वह इस प्रकार जो प्रिय मिलन को आगे जा रही है संध्या समय ही, तो उसके जाने से, चूंकि संध्या कालीन वेला है, तो एक तरफ ऐसे भी अंधेरा बढ़ रहा है। प्राकृतिक परिवेश के संदर्भ में कवि ने यहाँ नायिका के मनोगत भावों को अभिव्यक्ति प्रदान की है। कहते हैं कि वह जैसे जैसे आगे जा रही है तो पाछे पाछे आवत अंधियारी भंवर भी, उसके पीछे पीछे घोर अंधियारा छाता चला जा रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे कमल के फूल के पीछे भौरों की भीड़ जुटी चली आ रही हो। तो पाछे पाछे आवत अंधियारी सी भंवर भीड़, भौरों की भीड़, भ्रमरों की भीड़ उसके पीछे पीछे चली आ रही है, यानी अंधियारा बढ़ता चला जा रहा है। और आगे क्या होता है? उसके आगे उजियाला फैल रहा है, उजियारी फैलती जा रही है, क्योंकि उसके मुख चंद्र के समान शोभायमान हैं, सुंदर हैं, चमकीले हैं। चांद की सुंदरता के समान सुंदर मुख वाली वह नायिका है। इस तरह से हम लोगों ने देखा कि इस छोटी सी रचना में मोतीराम ने बड़े ही सहज स्वाभाविक रूप में नायिका के सौंदर्य का चित्रण किया है, उसके मनोगत भावों को अभिव्यक्त किया है, और इस रूप में यह रसिक जन पर अपनी अमिट छाप, अपना अमिट प्रभाव छोड़ सकने में सफल रचना है। और इसी रूप में हमारे कवि मोतीराम भी सफल हैं। धन्यवाद।